ये देखिए बॉक्स पलंग का पौवा कैसे बनता है। 4x4 का बॉक्स पलंग का पौवा है ये। देखिए कितने बारीकी से पौवा सेंटर पे चढ़ रहा है। ये देखिए कितने आसान तरीका से बनता है। खड़ाद लकड़ी में खड़ाद कैसे होता है ये देखिए। वुड टर्निंग। ये देखिए कितने बारीकी से गोल हो रहा है। ये देखिए हमारे चैनल पे नए हैं तो वीडियो देखते देखते सब्सक्राइब कर दे प्लीज़, क्योंकि नया वीडियो देखने के मौका मिले। ये देखिए कितने बारीकी से बन रहा है पलंग का पौवा में डिजाइन। ये देखिए वीडियो देखे और लास्ट में कमेंट ज़रूर करें कैसा लगा वीडियो। ये देखिए बन रहा है, कितने बारीकी से बन रहा है। लगभग बन के रेडी हो चुका है। ये देखिए कितना फिनिशिंग एकदम साफ बन रहा है। ये देखिए एकदम सुंदर सा। ये देखिए बॉक्स पलंग का नीचे का पार्ट में बन रहा है डिजाइन। ये देखिए बॉक्स पलंग का पौवा बनकर रेडी हो चुका है। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दें। मेरे चैनल का नाम हो गया AK वुड टर्निंग आर्ट। ये देखिए बन के रेडी हो चुका है बॉक्स पलंग का पौवा। ये